I hope everybody's doing well. A quick introduction about myself. I am Dhruvesh Gandhi, your mentor for today. I work at a brand called XYXX Apparels, which is into men's innerwear and outerwear, right? Some more information about me is that I have got a good 7.5 years of experience working in the paid media world. I have been running campaigns on Facebook day in, day out, right? So I can definitely assure you that you will have some really good insights after the end of this session. And please feel free to use the chat box in case of any questions are there. We'll take a quick break in between to ask a few questions. Otherwise, we'll keep on going. Okay. Give me 1 minute. Just sharing my screen. Okay. Can you please give me a thumbs up once my screen is visible? I will try to keep it in a mix of Hindi plus English, right? ठीक है. So guys, first of all, let us understand that what is the consumer funnel. What do I mean to say by the consumer funnel is कि हमारा consumer जो है वो किस तरह से अपनी shopping या कुछ भी चीजें पूरी करता है. What do I mean to say by that is that always a customer is always coming in from the top of the funnel and goes down at the bottom of the funnel. The funnel is always vertically a triangle. Let me give you a quick example by what I mean by saying this. Let's say there are a group of 10 people who understand that, hey, there is a new iPhone that is launched. एक नया आईफोन लॉन्च हुआ है और आप 10 दोस्त हैं, राइट? आप 10 दोस्त हैं जो जिसको पता चलता है कि एक आईफोन आया है मार्केट में. उस आईफोन के बारे में आपको अवेयरनेस पता चली कि मार्केट में आईफोन 14 आया है, इस कलर का है, ब्लू कलर का है, ब्लैक कलर का है, पिंक कलर का है. इसके पहले आप में से किसी को भी ये नहीं पता था. सो सबसे पहले यू गॉट अवेयर अबाउट दिस, राइट? यू गॉट अवेयर अबाउट दिस. एज सून एज यू गॉट अवेयर अबाउट दिस, देर विल बी समबडी हु विल शो इंटरेस्ट. देर विल बी समबडी हु शोज इंटरेस्ट. लेट्स से आउट ऑफ दीज 10 पीपल ओनली 7 पीपल शोड इंटरेस्ट. बाकी 3 लोगों को क्या हुआ? बाकी 3 लोगों ने बताया कि नहीं भैया, हमें तो आईफोन में इंटरेस्ट है ही नहीं. सो आपको अब देखेंगे कि आपका जो फनल है 10 लोगों से 7 लोगों में हो गया. 10 लोगों को पता चला, 10 लोगों को पता चला, उसके बाद 7 लोगों ने इंटरेस्ट बताया. उसमें उन 7 लोगों में किसी ने बोला कि चलो हम जाएंगे स्टोर में आईफोन देखने के लिए. वो कुछ लोग कितने हैं? दे आर 5 पीपल. सो नाउ लेट अस अंडरस्टैंड हाउ इज अ फनल इंक्रीजिंग और डिक्रीजिंग इन साइज. 10 पीपल सेड ओके वी गॉट टू नो अबाउट आईफोन 14, आउट ऑफ विच 7 पीपल शोड एन इंटरेस्ट. 4 पीपल शोड सम डिजायर दैट हे वी विल गो टू द स्टोर. So it was 10, which became 7, which became 4. And in the end, when you actually go to the store, these 3 friends, जब 3 दोस्त iPhone लेने गए, actually में सिर्फ एक ही बंदे ने iPhone खरीदा. तो if we now look at the funnel, अगर हम इस funnel को देखते हैं, तो let us see कि funnel बड़ा, जब funnel बड़ा था ऊपर, वो छोटे कैसे हो गया. 10 लोग थे, जिसमें से 7 लोगों ने interest दिखाया, जिसमें से 3 लोगों ने बोला, हाँ, हम परचेस करेंगे, और एक्चुअली में सिर्फ एक ही बंदे ने परचेस किया, राइट? एवरीबॉडी अंडरस्टैंड्स द कंज्यूमर फनल. कैन यू गिव मी अ थम्स अप इन द चैट बॉक्स. ओके. सो गाइस, बिफोर वी मूव ऑन टू द नेक्स्ट सेशन और नेक्स्ट पॉइंट, आई वांट यू गाइस टू क्विकली टेक अ स्क्रीनशॉट ऑफ दिस. Take a screenshot of the screen that you are seeing, and if you can quickly post it on your LinkedIn, that stating that, hey, I am attending this superb session. And I will ask you, why should you do that? Because, hey, if you do that, I am going to give you this PPT that I've created myself for you. So
आई जस्ट गिव यू वन मिनट, आप एक मिनट लीजिए, इसका स्क्रीनशॉट लीजिए और आप अपने लिंक्डइन पे डालिए, करियर निंजा, लर्न ट्यूब करियर निंजा को टैग कीजिए और बताइए कि आप एक सेशन अटेंड कर रहे हैं और इसके बदले में आपको ये पूरी की पूरी पीपीटी दी जाएगी, आपको डेफिनेटली ये वीडियो भी दिया जाएगा. ओके, प्लीज टेक वन मिनट ऑफ योर टाइम एंड रिक्वेस्ट एवरीबॉडी टू डू दिस. Okay, can we go ahead now? I hope everybody has done that, or at least a few of you have done that. Right, let's go ahead now, boys and girls. ठीक है, now let us understand this consumer funnel. As we understood that there are a few stages, let us understand that what we as a brand XYXX did when we wanted to create the same funnel for our consumers, right, for our audiences. So first of all, we did the awareness stage. What did we do in this awareness stage? Is we onboarded KL Rahul as a celebrity. We all know that KL Rahul is a cricketer, a famous cricketer who plays well. So what did we do? हमने KL Rahul को as a brand ambassador लेके आ गया और लोगों को बताया कि भैया देखो KL Rahul है, उसने XYXX के कपड़े पहने हुए हैं, XYXX का इनरवेयर पहना हुआ है, KL Rahul पहन रहा है, इसका मतलब ये होता है कि भाई भैया बहुत अच्छा कपड़ा है. अब लोगों के बारे में, लोगों को उसके बारे में बज मिलने लगा, पीपल गॉट अवेयर अबाउट इट. दैट इज वाई दिस इज द अवेयरनेस स्टेज, राइट? दैट वॉज द वेरी फर्स्ट स्टेज वेयर वी पेनिट्रेट द यूजर्स. हम लोगों को बताते हैं, हम आवाज करते हैं फेसबुक की एड्स चलाकर, इंस्टाग्राम पे एड्स चलाकर, यूट्यूब पे एड्स चलाकर, जो स्क्रीन शॉट्स आपको दिखते आ रहे हैं, राइट? ये सारे के सारे माध्यम से, मीडियम से, चैनल से हम अवेयरनेस करते हैं फॉर एनी रैंडम ब्रांड. एक और एग्जाम्पल में अगर ले लू तो आपको सबको पता होगा ये अपनी दीपिका पादुकोण ने एपिगामिया पे किया हुआ है, राइट? एपिगामिया इज अ योगर्ट ब्रांड, राइट? अ योगर्ट ब्रांड कैसे अपने आप कस्टमर्स को बेचेगी कि हम एक प्रीमियम योगर्ट ब्रांड है. व्हाट इज अ योगर्ट? अ योगर्ट इज अ काइंड ऑफ अ कर्ड, एक तरह का दही है. तो उस दही वाली ब्रांड ने क्या किया, दीपिका पादुकोण को लेके आ गए, राइट? दीपिका पादुकोण बोलती है कि मैं ये योगर्ट खाती हूँ. तो लोगों में अवेयरनेस हुई, लोगों को पता चला कि भैया देयर इज अ ब्रांड कॉल्ड एपिगामिया जिसकी ब्रांड एम्बेसडर दीपिका पादुकोण है और वो ये वाला योगर्ट खाती है. एक ब्रिलियंट एग्जाम्पल ले लेते हैं, जैसे कि हमारे अक्षय कुमार, शाहरुख खान और अजय देवगन, राइट? देयर इज दिस फेमस वर्ड कॉल्ड बोलो जुबा केसरी, राइट? दिस सम पान मसाला, आई डोंट वांट टू नेम इट, बट राइट? सो वो लोग क्या करते हैं, वो लोग क्या कहते हैं, बोलो जुबान केसरी. सो दे आर टेलिंग दैट हे आई एम ईटिंग दिस पान मसाला, वॉट एवर ब्रांड इट इज, आई आस्क यू ऑल्सो टू ईट इट, राइट? सो यू ब्रिंग अ सेलिब्रिटी, क्रिएट दैट बस, यू क्रिएट दैट अवेयरनेस. मूविंग ऑन टू द नेक्स्ट स्टेज, सो वॉट वी डिड फॉर आर स्टेज, नेक्स्ट स्टेज जो हमने पता चला, हमने आइडेंटिफाई किया इन द प्रीवियस स्लाइड, विच इज द कंसिडरेशन स्टेज. हमारे आईफोन वाले एग्जाम्पल में कंसिडरेशन स्टेज क्या थी, जब लोगों ने बताया कि अच्छा मुझको भी इंटरेस्ट है नया वाला आईफोन लेने में. सिमिलरली हमने क्या किया यहाँ पे, वी शोकेस्ड आवर प्रोडक्ट बेनिफिट्स, राइट? सो वी आर अ ब्रांड दैट प्राइमरीली डील्स इन टू इनरवेयर, राइट? सो हमने क्या बताया, एक यूजर को इनरवेयर अगर खरीदना है तो उसके लिए उसको क्या होना चाहिए कि भैया उसका जो वेस्ट बैंड है इट शुड नॉट इच देम, जो मटीरियल है दैट शुड हग द बॉडी मीनिंग स्नग फिट, जो इनरवेयर है वो अल्ट्रा स्मूथ है और उसमें आप स्ट्रेचिंग भी कर सकते हो. So if you understand that what did we do here, we showcase the product benefits to capture the user interest aur unko humne funnel mein aur niche push kiya, right? So if you go back one step, humne usko bataya ki bhaiya ye brand hai jiska ye ek brand ambassador hai jo ye pehnta hai, humne bata diya, awareness kara di. Uske baad now we take them one step down, usko bataya chalo ab bhaiya apne product to dekh liya, right? You understand about this product, ab aapko kyun ye product purchase karna chahiye, उसकी हमने इसलिए बता दी, हे इतना अच्छा प्रोडक्ट है, इतना सॉफ्ट मटेरियल है, कॉटन जैसा ही है बट कॉटन से 3 गुना ज्यादा सॉफ्ट है, राइट? वन मोर एग्जांपल, उसका वेस्ट बैंड है तो आपको निशान नहीं आएगा आपके बदन पर, वो आपके बदन को चिपक के रहेगा, एक्सेट्रा एक्सेट्रा, राइट? सो वी गेव द प्रोडक्ट बेनिफिट्स इन द कंसिडरेशन फेज एंड द लास्ट स्टेज, राइट? जो कन्वर्जन फेज है कि नाउ द यूजर हैज टू परचेस इट,
राइट, हमने उसको बता दिया अवेयरनेस, फिर प्रोडक्ट बेनिफिट्स बता दिया. नाउ दिस इज द टाइम वेयर वी टेल द यूजर दैट हे यूजर, ये लीजिए एक ऑफर, अगर आप एक बॉक्सर खरीदते हो तो आपको दूसरा बॉक्सर हम फ्री देते हैं. ये हमने कम्युनिकेशन कर दी बताकर B1 G1 फ्री, मतलब बाय वन गेट वन फ्री ऑन ऑल बॉक्सर्स, और साथ में KL राहुल की इमेज दिखा दी जो भी वो बॉक्सर पहन के खड़ा है. नाउ इफ यू सी, एक घर की सेटिंग दिखाई है. नाउ लेट अस एनालाइज दैट व्हाई दिस इमेज एंड हाउ दिस इमेज हेल्प्ड अस, राइट, व्हाई डज दिस इमेज वर्क फॉर अस. यू कैन इमेजिन योरसेल्फ वेयरिंग अ बॉक्सर इन योर किचन ईटिंग समथिंग, राइट, इट इज एज सिंपल एज दिस. हमने सेम सेटअप में KL राहुल को रख दिया, KL राहुल भाई साहब किचन में है, कुछ खा रहे और बॉक्सर पहने हुए, हमने बता दिया आप अपने आप को इसकी जगह समझिए और बाय वन गेट वन बॉक्सर लीजिए, राइट. सो व्हाट डिड वी डू इन द लास्ट स्टेज ऑफ कन्वर्जन स्टेज, वी गेव एन एडिशनल ऑफर टू इंसेंटिवाइज द कस्टमर टू कंप्लीट द परचेस साइकिल. आई होप द कंज्यूमर फनल इज वेरी क्रिस्टल क्लियर. में कुछ भी खरीदने चाहिए या कुछ भी करने चाहिए. एक एग्जाम्पल मैं दे देता हूँ, लेट्स से देयर आर 10 फ्रेंड्स जो गोवा का प्लान बनाते हैं, राइट, चलो सब गोवा जाएंगे. 10 लोगों ने बताया एक दिन बैठे बैठे कि हम गोवा जाएंगे, अंत में जाते गोवा 3 लोग हैं, राइट. सो एनीथिंग यू डू, एनीथिंग यू परचेज, एनी प्लान यू मेक, हमेशा उसके टॉप फनल में बहुत ज्यादा लोग होंगे, देयर विल बी अ लॉट ऑफ पीपल, देन सम क्वालिफाई, किसी का एग्जाम आ जाता है तो नहीं आ सकता, किसी के घर में शादी है तो वो नहीं आ सकता, कोई बोलता है भाई भैया मंथ एंड चल रहा है मेरे पास पैसे नहीं है तो मैं नहीं आ सकता, राइट. सो मल्टीपल रीजंस की वजह से लोग आपके फनल से बाहर होते जा रहे हैं और अंत में गिने चुने 3 या 4 लोग ही गोवा जाते हैं. दैट इज माई ओनली पॉइंट दैट आई वॉन्ट टू स्ट्रेस एंड आई रिक्वेस्ट यू ऑल टू थिंक इट फ्रॉम वेरियस एग्जाम्पल्स, एंड इफ यू थिंक सो आप भी समझो कि हाँ एक यूजर भी इन्हीं फनल से गुजरता है कुछ भी परचेज या कुछ भी एक्टिविटी करने के लिए, राइट. ठीक है, चलो आगे बढ़ते हैं. नाउ लेट अस अंडरस्टैंड, लेट अस स्टार्ट गेटिंग इनटू निटिग्रिटीज ऑफ फेसबुक एंड फॉर अ मैटर ऑफ फैक्ट व्हाई आर वी हियर टुडे, राइट. वी आर हियर टुडे टू अंडरस्टैंड हाउ डू यू रन एन एड ऑन फेसबुक. बट इफ यू सी योर एड क्रिएशन इज द 3rd स्टेप, आपकी एड बनती है 3rd स्टेप पर, उसके पहले 2 और स्टेप है. इस पूरे स्ट्रक्चर को हम बताएंगे कैंपेन स्ट्रक्चर, राइट. लेट अस अंडरस्टैंड एंड डाइव डीपर इनटू दिस. योर फर्स्ट सेट दैट यू डू, द फर्स्ट थिंग दैट यू डू और फर्स्ट थिंग दैट यू क्रिएट इज कॉल्ड एज अ कैंपेन, राइट. यू क्रिएट अ कैंपेन, उस कैंपेन के अंदर आप एड सेट बनाते हो और उस एड सेट के अंदर आप एड बनाते हो. डोंट वरी, आई एम डाइविंग डीपर इनटू दिस, राइट. आई क्विकली गो फ्रॉम लेफ्ट टू राइट. आप एक कैंपेन बनाते हो जिसके अंदर आप एक एड सेट बनाते हो और जिसके अंदर यू क्रिएट एन एड, राइट. नाउ बिफोर वी डाइव और बिफोर वी गो फर्दर, लेट अस आंसर बेसिक 3 क्वेश्चंस जो हमें लाइफ में हर किसी को पूछने चाहिए, हर चीज में करने चाहिए. क्यू, कब, कहाँ, किस लिए, बेसिक वाई W क्वेश्चंस. सो लेट अस आस्क द फर्स्ट क्वेश्चन, वाई आर वी डूइंग दिस और वाई आर वी क्रिएटिंग अ कैंपेन. ठीक है, कैंपेन क्रिएट क्यों करते हैं, बिकॉज दिस इज द मेन ऑब्जेक्टिव दैट यू वॉन्ट टू अचीव. आपका ऑब्जेक्टिव क्या हो सकता है कि भैया मुझको मेरी वेबसाइट पर ट्रैफिक लेकर आना है, मेरे पास एक ऐप है, मुझको लोग चाहिए कि वो लोगों को इंस्टॉल करे, राइट. बेसिकली एक कैंपेन जो होता है वो सबसे टॉप ओवरऑल स्ट्रक्चर का टॉप होता है, राइट. दैट इज वाई, दिस इज द रीजन वाई यू आर एडवर्टाइजिंग. आइदर एज आई सेड, यू वॉन्ट टू ड्राइव ट्रैफिक, यू वॉन्ट योर app to be installed, you have a very brilliant video created, right? आपको चाहिए, मैंने ये वीडियो बनाया, मेरे को इस पे 10,000 views चाहिए, right? So at a campaign level, we answer this question why. ठीक है, अगला question समझते हैं, who. अब आपने why तो कर लिया जवाब, why का तो जवाब दे दिया. Now let us understand that who. आपको अपनी ad किसे बतानी है, like who is your audience. So ad set defines the audience you will be targeting. Right, this is a very critical step because if you do not go right over here, आपका बहुत सारा पैसा waste जाएगा. For example, अगर मैं XYXX apparels हूँ जो men's की innerwear और outerwear बनाता हूँ, अगर मैं female targeting करता हूँ, क्या वो गलत होगा? Answer is obviously yes. So my targeting, my audience definition has to be very much on point. So this defines my who, कौन मेरा ये define करता है मेरा ad set, and the last one, what, क्या दिखाना है आपको.
बॉक्सर्स दिखाना है, आपको टी शर्ट्स दिखाना है, अगर आप लेट्स से आप जेट एयरवेज हो तो आपको दिखाना है कि मेरी मुंबई टू बैंगलोर की फ्लाइट अब 10,000 रुपए नहीं बल्कि 7,000 रुपए है, राइट? आपको क्या दिखाना है वो आपका बेसिकली द कम्युनिकेशन दैट यू वॉन्ट टू कम्युनिकेट, राइट? यू द मैसेज दैट यू वॉन्ट टू गिफ्ट यूर कस्टमर इज द वॉट दिस इज डन बाय योर एड, राइट? बेसिकली और एग्जाम्पल ले लूंगा कि आपके पास एक लेट्स से यू आर nykaa.com और आपने एक नई लिपस्टिक निकाली है, राइट? यू यू इंट्रोड्यूस्ड अ न्यू लिपस्टिक विच इज ब्लश पिंक इन कलर, आपने साइन कर लिया कटरीना कैफ को, राइट? सो कटरीना कैफ आती है और वो लिपस्टिक लगाती है. नाउ व्हाट इज कटरीना कैफ डूइंग? कटरीना कैफ इज कमिंग अप्लाइंग दैट लिपस्टिक, शी इज शोइंग दैट व्हाट एम आई सेलिंग, शी इज सेलिंग अ पिंक ब्लश लिपस्टिक, राइट? सो आई होप दिस इज वेरी क्लियर टू यू. यू क्रिएट अ कैंपेन, यू क्रिएट एन एड सेट एंड यू क्रिएट एन एड टू आंसर द क्वेश्चंस व्हाई हु एंड व्हाट रिस्पेक्टिवली, ओके? अभी इसको थोड़ा एक स्टेप डीप जाते हैं. लेट अस अंडरस्टैंड दैट एक चार्ट अगर आप बनाते हो उसमें कैंपेन एड सेट और एड कैसे होंगे, हाउ विल दीज थ्री बी देयर इन वन कैंपेन. यू कैन हैव मल्टीपल एड सेट्स इन ईच एड सेट, यू कैन हैव मल्टीपल एड्स. एग्जाम्पल ले लेते हैं, आई क्रिएटेड अ कैंपेन वन. उस कैंपेन वन में मैंने दो एड सेट बनाए, एड सेट वन एंड एड सेट टू. एड सेट वन में मैंने दो एड्स बनाई, एड वन एंड एड टू, बट एड सेट टू में मैंने सिर्फ एक एड बनाई. इफ आई हैव टू रीइटरेट, एक कैंपेन में मल्टीपल एड सेट्स हो सकते हैं, एक एड सेट में मल्टीपल एड्स हो सकते हैं, ओके? आई होप दिस गाइ दिस मेक सेंस व्हाट वी अंडरस्टूड ओवर हियर. जो ये हमने समझा टेक्स्ट में वो सारा का सारा थियरी में या मे बी सॉरी प्रैक्टिकल में ऐसे होगा. कैंपेन के अंदर एड सेट के अंदर एड, ओके? ठीक है, अभी थोड़ा और डीप जाते हैं. आई होप यू गाइज आर एंजॉइंग हियर. अगर ट्रस्ट मी, फेसबुक इज अ वेरी वेरी इजी चैनल. अगर आपने उसको थोड़ा ध्यान से नजदीकी से गहराई से देख लिया ना, आई कैन डेफिनेटली टेल यू दैट यू विल बी अ मास्टर इन फेसबुक एड्स बिकॉज इट इज वेरी सिंपल. सिर्फ आपको अपना ध्यान से उसको देखना है, इंग्लिश सही से पढ़ना है बिकॉज फेसबुक आपको सीधे सीधे सारे जवाब दे देता है, राइट? वी विल डेफिनेटली डू दैट, बट फॉर दैट यू विल हैव टू स्टिक टू द एंड ऑफ दिस सेशन बिकॉज एट द एंड ऑफ दिस सेशन वी आर गोइंग ऑन टू द डैशबोर्ड एंड वी विल बी क्रिएटिंग अ लाइव एड, राइट? सो यू हैव टू हैंग ऑन फॉर मे बी 10 मिनट्स मोर, राइट? बिफोर वी डू दैट थोड़ा और कॉन्टेक्स्ट सेटिंग कर लेते हैं हम. लेट अस अंडरस्टैंड व्हाट आर ऑडियंसेस, राइट? ऑडियंसेस क्या होती है? सो फेसबुक ने हमें तीन तरह की ऑडियंसेस दी हुई है. फर्स्ट इज अ सेव्ड ऑडियंस, सेकंड इज अ कस्टम ऑडियंस एंड थर्ड इज अ लुक अलाइक ऑडियंस. आई विल मेक इट वेरी सिंपल फॉर यू, डोंट घबरा मत जाना. बड़े बड़े शब्दों को देखकर एकदम ईजी कर दूंगा मैं आपके लिए. सबसे पहले लेट अस अंडरस्टैंड कि सेव्ड ऑडियंस होती क्या है. व्हाट इज अ सेव्ड ऑडियंस? याद करो वो दिन जब आपने 5 साल पहले फेसबुक का अकाउंट बनाया था. आई एम अज्यूमिंग 5-6 साल पहले आपने सबने, 10 साल पहले फेसबुक का अकाउंट बनाया था. जब आपने फेसबुक का अकाउंट बनाया था तब आपने नाम दिया था. लेट्स से मेरी एग्जांपल दे देता हूँ. मैंने 10 साल पहले फेसबुक का अकाउंट बनाया था. मैंने बोला था, हे मेरा नाम ध्रुवेश है, मेरा सरनेम गांधी है, मैं तब लेट्स से 20 साल का था, 20 साल का हूँ, मेरी डेट ऑफ बर्थ ये है और मुझको WWE पसंद है, मुझको पोकेमॉन पसंद है, मुझको नाइकी के शूज पसंद है और मुझको रेबैन के चश्मे पसंद है. मैंने ये सारा डेटा फेसबुक को खुद दिया. इसके बेसिस पे फेसबुक ने मुझे एक बकेट में डाल दिया कि भैया एक बंदे ने फेसबुक पे साइन अप करा है जो मेल है, जो लगभग 20 से 25 साल की उम्र का है, जिसको जूते पसंद है, जिसको चश्मे पसंद है और जिसको खाना खाना पसंद है. तो फेसबुक ने मुझे एक सेव्ड ऑडियंस में डाल दिया. कौन सी बकेट में? अब नाउ लेट अस अंडरस्टैंड दैट फेसबुक हैज बकेटेड मी विद अ लॉट ऑफ मेनी अदर पीपल. हजारों लोग साइन अप करते हैं फेसबुक पर. सो कुछ लोग होंगे जिनको भी शूज पसंद है तो सारे शूज वालों को एक बकेट में डाल दिया फेसबुक ने. कुछ लोगों को चश्मे पसंद होंगे तो सबको चश्मे डाल दिया. कुछ लोगों को कुकिंग पसंद है तो उनको कुकिंग के बकेट में डाल दिया. तो ये जो बकेट बना, ये जो हमने खुद से इंफॉर्मेशन दी कि भैया मैं मेल हूं, मेरी सनसाइन ये है, और तरीके कैसे फेसबुक आपको सेव्ड ऑडियंस में डालेगा इज लेट्स से कुकिंग का एग्जांपल ले लेते हैं. कोई अच्छा कुक आता है, कोई अच्छा कुकिंग करता है, आप उसके वीडियोस लाइक करते हो, आप शेयर करते हो. सो ऑटोमेटिकली जब ये चीजें आप करते हो, आप खुद
फेसबुक को सिग्नल देते हो कि भैया मैं एक ऑडियंस हूं जो मैं इस बकेट में फॉल करता हूं, और फेसबुक उस ऑडियंस को सेव्ड ऑडियंस कहती है. I'll explain that in English, that audiences that are built on Facebook by people basis on their shared demographics. What do I mean by demographics? Is a male, female, interest or behavior. Interest की हमने बात की, मुझको Nike के जूते पसंद है तो मैं जूतों के बकेट में आ गया, मुझको Ray-Ban पसंद है तो मैं चश्मे में की बकेट में आ गया, मुझको कुकिंग शोज देखना पसंद है बिकॉज आई वॉच अ लॉट ऑफ मास्टर शेफ ऑस्ट्रेलिया के वीडियोस. तो फेसबुक ने बोल दिया कि भैया ये बहुत कुकिंग के वीडियोस देखता है, इसको कुकिंग की इंटरेस्ट में डाल दो. आई होप ऑडियंस इज क्लियर, सेव्ड ऑडियंस इज क्लियर. ओके, लेट्स गो टू द नेक्स्ट वन विच इज कॉल्ड एज अ कस्टम ऑडियंस. नाउ व्हाट इज कस्टम ऑडियंस? कस्टम ऑडियंस इज दिस इज डेटा दैट इज नॉट गिवन बाय यू. ये डेटा आप सामने से नहीं देते हो, ये डेटा लेट्स से आप मॉल में गए, आप गए वेस्टसाइड में, वेस्टसाइड इज अ बिग रिटेलर राइट, वेस्टसाइड के शॉप में गए, आपने परचेस किया, जब आप बिल बनाने गए वेस्टसाइड के काउंटर पे somebody told you, सर क्या मैं आपका फोन नंबर ले सकती हूँ, मैं आपको मेंबर बनाना चाहती हूँ. आप हो गए खुश, राइट राइट, somebody is making me a member for free, that's where you're fooled, राइट. उस नंबर का उनके पास ऐसे हजारों लोग आते हैं, दे कलेक्ट दिस डेटा एंड देन गिव इट टू फेसबुक. फेसबुक के माध्यम से फिर हम आपको टारगेट करते रहते हैं. अगर आप कभी देखोगे कि आपने कोई ईमेल की वेबसाइट पर गए, कोई लेट्स से आपको लेना है गोल्ड लोन, ठीक है, आपको लेना है गोल्ड लोन, या लेट्स से गोल्ड लोन थोड़ा डाइसी चीज है, नॉट एवरीबडी टेक्स इट, लेट्स से यू वांट टू टेक अ क्रेडिट कार्ड, ठीक है, तो आप गए ICICI.com पे, आपने बोला भैया मुझको क्रेडिट कार्ड लेना है, वो बोलेंगे चलो एक फॉर्म भर दो. आपने बोला फॉर्म भरा, ध्रुवेश गांधी, डेट ऑफ बर्थ ये है, और वो आपको ऑब्वियसली क्रेडिट कार्ड ले रहे हैं, दैट इज वाई दे आस्क यू फॉर योर सैलरी. आपने दे दी आपकी सैलरी डिटेल्स और आपने बोल दिया एंटर. जैस सून एज यू गेव देयर योर डेटा टू यू, यू आर अ कस्टम ऑडियंस ऑफ ICICI. नाउ ICICI विल यूज दिस डेटा टू टारगेट यू. I'll explain what I just said. Audiences that are based on data from offline customer list. Westside wala example is offline customer list or online interaction. Online interaction ka example is ICICI credit card ke liye. Right? To aapne jo khud se data diya hua hai saamne, wo hi data brands Facebook ko deke aapko target karti hai. That is custom audience. So we understood two types of audience. Saved audiences jo audience Facebook khud banata hai aapke peer se. कस्टम ऑडियंस इज जो डेटा फेसबुक ब्रांड से लेता है आपको टारगेट करने के लिए. क्लियर? लास्ट वन इज कॉल्ड एज अ लुक अलाइक ऑडियंस. नाउ व्हाट इज अ लुक अलाइक ऑडियंस? लेट्स से लास्ट महीने XYXX पे पूरे महीनों में 100 लोगों ने परचेस किया. ओके, लास्ट मंथ, आज जनवरी में हम, दिसंबर 2022 में देयर वेर 100 पीपल हु परचेस फ्रॉम XYXXcrew.com मेरी वेबसाइट से. अब मुझको चाहिए कि मेरे को चाहिए, राइट, आई वॉन्ट टू फाइंड लुक अलाइक, राइट. वॉट इज अ लुक अलाइक? आई गिव फेसबुक द डेटा ऑफ पीपल हु परचेस फ्रॉम मी. मैं फेसबुक को तीन चीजें देता हूँ, नेम, फोन नंबर और ईमेल आईडी. मैंने ये परचेस, आपने, आप जब मिंत्रा पे परचेस करते हो आप अपना नाम देते हो, आप अपना ईमेल आईडी देते हो, फोन नंबर देता हो, राइट. ये सेम डेटा उठा के मिंत्रा या XYXX या एनी ब्रांड गिव्स टू फेसबुक और बोलता है कि भैया मुझे इन जैसे और लोग दो जो मुझसे परचेस करेंगे. परचेजर्स का डेटा तो था ही आपके पास कि भैया ये मेरे कस्टमर हो चुके हैं, आपको इनके जैसे लोग, राइट, अ प्रॉपर हिंदी वर्ड इज इनके जैसे लोग, अ लुक अलाइक. यू वांट अ लुक अलाइक ऑफ दीज पीपल, दैट इज व्हाई यू टेक देयर फोन, ईमेल आईडी, नेम, नंबर, यू टेक इट एंड गिव इट टू फेसबुक, एंड फेसबुक हेल्प्स यू क्रिएट लुक अलाइक ऑडियंसेस. तो इसके बाद देर आर नो ऑडियंसेज अवेलेबल ऑन फेसबुक, प्योर थ्री ऑडियंसेज, सेव्ड ऑडियंस, आपका खुद का डेटा जो आप देते हो बाय लाइकिंग, शेयरिंग, कमेंटिंग समथिंग, कस्टम डेटा जो आप ऑफलाइन भरते हो, लीड्स या डील साइन अप कर ली, वो कस्टम ऑडियंस, और लुक अलाइक होता है जो ब्रांड्स खुद बनाता है बिकॉज ऑफ योर पास्ट बिहेवियर, राइट. सो दीज आर द थ्री टाइप्स ऑफ ऑडियंस दैट आर अवेलेबल विच वी विल अंडरस्टैंड ऑन द इंटरफेस गोइंग अहेड. नाउ लेट अस अंडरस्टैंड दैट व्हाट आर द फ्यू टाइप्स ऑफ एड्स that you can see on Facebook, right, or Instagram. So, okay, one thing I missed stating, और एक चीज बताना भूल गया मैं जब Facebook बोलता हूँ तो Facebook और Instagram एक ही चीज है, ads वो
वर्ल्ड के लिए, क्योंकि फेसबुक और इंस्टाग्राम का ओनर एक ही है, मार्क जुकरबर्ग, राइट। तो जब हम फेसबुक पर एड चलाते हैं, हम इंस्टाग्राम पर भी एड चला सकते हैं। कहां से करना है, कैसे करना है, वो हम इंटरफेस पे देखेंगे। एक बटन क्लिक पे आइधर आप एड्स फेसबुक पे चला सकते हो या फिर इंस्टाग्राम पर चला सकते हो। इट इज जस्ट दैट थिंग। सो व्हेन आई से फेसबुक फेसबुक फेसबुक, आई मीन टू से इट इज फेसबुक प्लस इंस्टाग्राम। ओके, कूल, आगे बढ़ते हैं। नाउ लेट अस अंडरस्टैंड दैट व्हाट आर द डिफरेंट टाइप्स ऑफ एड्स दैट यू कैन सी ऑन फेसबुक। द फर्स्ट वन ऑन द लेफ्ट इज कॉल्ड, वन मिनट, दिस एड इज कॉल्ड एज अ स्टैटिक इमेज, राइट। व्हाट इज अ स्टैटिक इमेज? एक सिंगल इमेज होगा जो वहां पे रहेगा। यू इफ यू वांट टू क्लिक ऑन इट, you can click on it, otherwise you can go ahead. Then there is something called as a video. I'm sure everybody has seen videos, right? One minute, my pointer. Cool. One minute. Kya ho raha hai ye pen? Right. उसके बाद है हमारे पास एक video. What is a video? A video is basically a video is a video, right? So whenever you see a video which is just moving something in cinematography, right, usko jab aap dekhte ho, you understand that hey, this is a video ad which suits some things like this. Similarly, there is a slideshow. Now what is a slideshow and why a brand should use slideshow? Now if you see, ek slideshow kaise create hota hai aur slideshow kis advertiser ke liye, kis brand ke liye bana hai? Brands which do not have a lot of money to create videos and shoot videos, right? So Facebook ek kya option deta hai कि आप बहुत सारे इमेजेस ले लो, फेसबुक विल हेल्प यू स्टिच देम, और आप उनको उन वीडियोस को, उन इमेजेस को वीडियोस की तरह चलाओगे। सो इफ यू सी यहाँ पे सिर्फ मेरा क्रिएटिव, मेरा जो इमेज है बंदे का, द मॉडल दैट इज देयर, सिर्फ वही चेंज हो रहा है, राइट। सो दिस इज अ स्लाइड शो एंड एवरीबॉडी नोज द मोस्ट फेवरेट रील्स। आप रील्स पर भी एड चला सकते हो। दिस इज हाउ इट लुक्स, अ फुल स्क्रीन वर्टिकल रील एक्सपीरियंस, राइट। गोइंग फॉरवर्ड सिमिलरली जैसे रील्स है वैसे स्टोरीज है, राइट। स्टोरीज में भी आपको एड्स दिखती है, अगेन अ लॉन्ग फॉर्मेट वर्टिकल एड दैट यू विल सी व्हेन यू आर वाचिंग स्टोरीज ऑफ योर फ्रेंड्स एंड फैमिली मेंबर्स। एंड द लास्ट वन इज अ कराउजल। आई एम श्योर यू गाइस हैव आल्सो सीन अ कराउजल, दैट मल्टीपल स्क्रोल्स होते हैं इमेजेस के। आप वंस यू क्लिक ऑन दिस एरो व्हिच इज ओवर हियर, आप यू कैन कीप स्क्रोलिंग एंड सी व्हाट एवर प्रोडक्ट ऑफरिंग इट इज देयर। सो दीज आर द मेजर एड टाइप्स दैट यू कैन सी, इमेजेस, वीडियोस, स्लाइड शोज, रील्स, स्टोरीज एंड करूजल्स। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। बिफोर वी गो ऑन टू द डैशबोर्ड, आई क्विकली वॉन्ट यू गाइज टू हैव दीज सेट्स ऑफ थिंग रेडी। अगर आप खुद से कल एक एड मैनेजर पे जाते हो तो ये पांच पॉइंट्स आपके पास प्री रिक्विजिट पहले से होना बहुत जरूरी है, जो है एक फेसबुक का पेज खुद के ब्रांड का या प्रोडक्ट का, एक इंस्टाग्राम अकाउंट, एक एड मैनेजर का अकाउंट, एक लैंडिंग पेज कि आप लोगों को लेकर कहां जाओगे, आफ्टर द क्लिक ऑन योर एड वेयर विल दे लैंड, इट्स एक्सट्रीमली इंपॉर्टेंट टू हैव दैट एज वेल। पॉइंट नंबर फोर, वेरी ऑब्वियस, एक क्रिएटिव आप लोगों को दिखाओगे क्या, राइट। सो अ क्रिएटिव, इट कुड बी एन इमेज, इट कुड बी अ वीडियो, इट कुड बी अ रील, इट कुड बी अ कराउजल, द फाइव ऑप्शंस दैट वी सॉ अर्लियर। एंड द लास्ट वन इज पिक्सल्स। व्हाट इज पिक्सल? पिक्सल इज नथिंग बट अ स्मॉल पीस ऑफ कोड व्हिच विल हेल्प योर वेबसाइट टॉक टू फेसबुक। I'll speak in Hindi as well. Pixel की जरूरत है, point number five. Pixel क्या होता है? Pixel एक 10 line का code होगा जो आप अपने website पर डालोगे, जिसके वजह से आपकी website और Facebook एक दूसरे से बात कर सकते हैं, right? कि भैया ध्रुवेश आया था मेरी website पर इतने बजे, उसने add to cart तो किया, cart में कुछ चीजें तो डाली पर purchase नहीं की, right? ये information मैंने website पर की, ये information उठा के अपना Pixel फेसबुक को दे सकता है। सो बेसिकली फेसबुक विल हेल्प द टू टेक्नोलॉजीज टॉक। ठीक है, आई होप एवरीथिंग इज गोइंग स्मूथ। लेट्स नाउ गो ऑन टू द फेसबुक इंटरफेस। आई विल क्विकली स्टॉप शेयरिंग माय स्क्रीन फॉर अ सेकंड बिफोर आई गो ऑन टू द इंटरफेस। अलाउ मी वन मिनट टू डू दैट। Okay, so guys, this is how Facebook's ads manager looks like. You come to business.facebook.com, you create your account. That is wherein you will enter over here. Prerequisites: Facebook account connected, Instagram account connected, website ready,
और जो चार पांच चीजें मैंने बताई वो सब रेडी होने के बाद जब आप एक फ्रेश फेसबुक अकाउंट पर आओगे, दिस इज व्हाट यू विल सी। प्लीज इसको इग्नोर करना, सिंस इट्स अ लाइव अकाउंट, सिंस इट्स अ लाइव कैंपेन, ऐसे कैंपेन्स दिखते हैं, राइट। लेट्स आई क्विकली डू अ क्विक रिकैप। हमने देखा था कि देयर इज समथिंग कॉल्ड एज अ कैंपेन, मैं झूठ नहीं बोल रहा था, इट इज राइट ओवर हियर, देयर इज कॉल्ड समथिंग कॉल्ड एज अ कैंपेन, देयर इज समथिंग कॉल्ड एज एन एड सेट, देयर इज समथिंग कॉल्ड एज एन एड। सो जो मैंने वहां बताया था वो एवरीथिंग यू कैन सी ओवर हियर, राइट। So, let us create a campaign. You see this green button over here, which says create. I click on create. Now, guys, please pay 101% attendance attention now. Cool. Facebook will now ask you to choose buying type. Your buying type will be auction always. Then Facebook will choose you to, Facebook will ask you to choose an objective. कि भैया आपको लाइफ में करना क्या है? क्या आपको अवेयरनेस करनी है? क्या आपको आपकी ब्रांड के बारे में लोगों को बताना है? क्या आपको आपके वेबसाइट पर ट्रैफिक लेकर आना है? क्या आपके पास कोई पोस्ट है इंस्टाग्राम पर या फेसबुक पर जिस पे आपको एंगेजमेंट बढ़ाना है, लाइक्स कमेंट शेयर? क्या आपको लीड्स चाहिए, मीनिंग लीड्स मीनिंग ICICI बैंक क्रेडिट कार्ड कंपनी रनस एन कैंपेन, वो लीड एज एन ऑब्जेक्टिव चूज करती है। क्या आपके पास कोई ऐप है जो आपको चाहिए कि लोग उसको इंस्टॉल करें, या फिर क्या आप एक ई कॉमर्स कंपनी है, आर यू एन ई कॉमर्स कंपनी एंड डू यू वांट सेल्स, राइट। सो यू हैव मल्टीपल ऑब्जेक्टिव्स। अगर आप इसको देखोगे तो ये भी हमारा फाइनल ही है। अगर आपको अवेयरनेस करना है, गोइंग बैक टू द फर्स्ट टॉपिक वी टच टूडे, अगर आपको लोगों को सिर्फ अवेयरनेस करना है टॉप फनल, राइट, तो आपको ये ऑब्जेक्टिव चूज करना होगा। अगर आपको लोगों को कंसिडरेशन कराना है, राइट, जहां पे आप अपनी यूएसपीज बताओगे तो आप ट्रैफिक भेजोगे अपनी वेबसाइट पर, राइट। एंड द लास्ट फनल की अगर आपको ऑफर दिखाकर सेल ड्राइव करनी है तो आपके पास ये सेल ऑब्जेक्टिव है। लेट्स से आई वांट टू ड्राइव ट्रैफिक टू माय वेबसाइट, आई चूज ट्रैफिक एंड देन आई प्रेस कंटिन्यू। एज सून एज आई प्रेस कंटिन्यू, ट्रांग अ न्यू पेज ओपन्स। नाउ व्हाट डज दिस न्यू स्क्रीन और अ न्यू पेज टेल मी, जो मैंने आपको पहले बताया था वो सेम ये चीज बता रहा है, दैट एक कैंपेन क्रिएट हो गया है, उस कैंपेन के अंदर एक एड सेट क्रिएट हुआ है और उस एड सेट के अंदर एक एड क्रिएट हुआ है। दिस इज द मोस्ट बेसिक स्ट्रक्चर दैट वी कुड सी, वन कैंपेन जिसके अंदर एक एड सेट, जिसके अंदर एक एड। कूल, लेट अस क्रिएट अ कैंपेन, लेट्स से लर्न ट्यूब कैंपेन फॉर ट्रैफिक। मुझको लर्न ट्यूब की वेबसाइट पर ट्रैफिक लेकर जाना है, इसीलिए मैं कैंपेन बना रहा हूं। कूल, आपने दे दिया कैंपेन का नाम, फिर फेसबुक आपको पूछता है, फेसबुक मैनेजर विल आस्क यू दैट हे ध्रुवेश डू यू वांट टू एबी टेस्ट। नाउ व्हाट इज एन एबी टेस्ट, एन एबी टेस्ट कुड बी दैट यू वांट टू टेस्ट, आपके पास चार फोटो है, एक फोटो में बोल रहा है कि लर्नट्यूब का वेबिनार है फ्री ऑफ कॉस्ट, एक है लर्नट्यूब का वेबिनार है ₹100 में, एक क्रिएटिव है लर्नट्यूब का वेबिनार है ₹1000 में। डू यू वांट टू टेस्ट डिफरेंट इमेजेस, डू यू वांट टू टेस्ट डिफरेंट ऑफरिंग्स, डू यू वांट टू टेस्ट डिफरेंट प्रोडक्ट्स, राइट, या फिर आपको ऑडियंसेस भी टेस्ट कर सकते हो। ऑडियंसेस, व्हेन आई से ऑडियंसेस दैट हे डू यू वांट टू टारगेट यूजर्स हु आर गोइंग टू स्कूल, और यू वांट टू टारगेट यूजर्स हु आर गोइंग टू कॉलेज, और यू वांट टू टारगेट यूजर्स हु आर वर्किंग करंटली, राइट। सो यू कैन टेस्ट ऑल ऑफ दीज डिफरेंट थिंग्स इफ यू एनेबल दिस बटन। एडवांस कैंपेन बजट इज अ स्लाइटली हायर लेवल टॉपिक, इफ टाइम परमिट्स वी विल कम बैक टू दिस बाय द एंड ऑफ दिस सेशन, राइट राइट। सो हमने कैंपेन लेवल पे सारी की सारी जो भी डिफाइन करनी थी, वाई, इफ आई गो बैक टू माई स्लाइड जहां पे हमने तीन सवाल का जवाब दिया था, वाई, हु और वट, तो हमने वाई तो दे दिया कि हमने बोला भैया मुझको, हम क्यों कर रहे हैं, वाई आर वी डूइंग दिस, because I want to drive traffic to LearnTube website, okay? उसके बाद मैं next दबाता हूँ, when as soon as I press next, I am now at an ad set. Ad set level पे we will answer the question, who do you want to target? If you remember, who was the question that we were following? Who was the question that we had asked, right? So now Facebook asks you कि भैया आपको लोगों को लेकर कहाँ जाना है? क्या LearnTube की website पर, LearnTube के ऐप पर, LearnTube के फेसबुक मैसेंजर पर, LearnTube के व्हाट्सएप अकाउंट पर, कि LearnTube के एडमिन को कॉल करना है, तो सारे ऑप्शंस दिए जा रहे हैं। यू आर गिवन अ सेट ऑफ लैंडिंग
locations that what do you want to do. Like I choose कि भैया मुझको वेबसाइट लेकर लर्न ट्यूब की वेबसाइट पर ट्रैफिक लेकर जाना है. चूज्ड डायनामिक क्रिएटिव अगेन समथिंग हाई लेवल, वी विल कम बैक लेटर इफ टाइम परमिट्स. लेट्स कम टू द मोस्ट इंपॉर्टेंट पार्ट इज बजट. हियर यू गेट अ चांस टू चूज कि आपको दिन में कितना खर्चा करना है, हाउ मच मनी डू यू वॉन्ट टू स्पेंड सो दैट पीपल कम ऑन योर वेबसाइट. यहाँ पे बाय डिफॉल्ट 800 रुपीज लगे हुए हैं. फिर ये आपको पूछता है कि भैया व्हेन डू यू वांट टू स्टार्ट योर कैंपेन. सो आई टेल देम हे स्टार्ट माय कैंपेन ऑन 10th ऑफ जनवरी सुबह 10 बजे. सो एज सून एज इट इज 10th ऑफ जनवरी 10 AM माय कैंपेन विल स्टार्ट स्पेंडिंग एंड इट विल आल्सो आस्क मी दैट हे डू यू वांट टू गिव एन एंड डेट. क्या आपको चाहिए इस कैंपेन को एंड डेट दी जाए कि जब यह बंद हो जाए. आई विल बी लाइक ओके 31st जनवरी को रात को 11:55 पर ये कैंपेन बंद हो जाए. सो नाउ व्हाट डू आई अंडरस्टैंड दैट माय कैंपेन विल स्टार्ट ऑन 10th जनवरी 10 AM इन द मॉर्निंग. इट विल रन अंटिल 31st जनवरी रात को 11:55 तक और हर रोज ये कैंपेन 800 रुपए एवरी डे. दिस कैंपेन विल स्पेंड 800 रुपीज. सिंपल क्रिस्टल क्लियर. मोर ऑप्शंस में जाकर देखते हैं क्या ऑप्शन है यहाँ पर. मोर ऑप्शंस चूज करने के लिए यू हैव टू चूज अ लाइफटाइम बजट. नाउ लेट अस अंडरस्टैंड व्हाट इज अ लाइफटाइम बजट. लाइफटाइम बजट इज डेली बजट. समझते एक बार डेली बजट में आपने उसको बोल दिया कि मुझको पर डे 800 रुपीज स्पेंड करने हैं. लाइफटाइम बजट इज एन ऑपोजिट ऑफ डेली बजट. लाइफटाइम बजट में आपने उसको बोल दिया कि ये लो 14,000 रुपए और ये सेफ. अच्छा टू मेक इट सिंपल ये लो भैया 10,000 रुपए. This is my start date. This is my end date. You spend how you want to spend. Here you are not capping. You are not restricting Facebook to spend 800 rupees or daily budget. आप नहीं दे रहे हो. आपने Facebook को एक lifetime budget दे दी. इतना पैसा है तुम खर्च करो अपने हिसाब से. We have a schedule. मुझको रात को और maybe मुझको सुबह 9 बजे से लेकर रात के 9 बजे तक ही एड्स चलानी है. इफ आई वॉन्ट टू डू लाइक दिस आई विल शेड्यूल माई एड्स लाइक दिस. नाउ विच कंपनीज और विच ब्रांड्स कैन डू दिस. फॉर एग्जाम्पल मैकडोनल्ड्स. मैकडोनल्ड्स रात को 10 बजे के बाद डिलीवरी नहीं करता अंटिल मॉर्निंग 10 AM राइट. सो रात को 10 से सुबह के 10 वो एड्स क्यों चलाए जब वो डिलीवरी ही नहीं कर पाएगा. तो उसको एड्स चला के मतलब नहीं है. सो अ ब्रांड लाइक मैकडोनल्ड्स विल ओनली रन देयर एड्स फ्रॉम 10 AM इन द मॉर्निंग टू 10 PM इन द इवनिंग. This is what is scheduling. Now let's come to the most important part, which we all understood a while back, which is audiences. 3 types of audiences: a saved audience, a custom audience, and a lookalike audience. As you can see over here, there is a custom audience over here. Now, what is a custom audience? A custom audience, as we understood, all the data that the brand already has can target you. For example, मेरे brand के last 30 days के जितने भी purchasers हैं मेरे पास उनका डेटा रेडी है. अगर मुझे उन लोगों को वापस एड दिखानी है तो मैं इस कस्टम ऑडियंस को चूज कर दूंगा. मैंने एक ऑडियंस बनाई है राइट. आई विल जस्ट सिंपली सिलेक्ट दिस ऑडियंस ओवर हियर. दैट इज अ कस्टम ऑडियंस. अनदर ऑप्शन दैट वी सॉ इज अ लुकअलाइक ऑडियंस. अभी व्हाट इज अ लुकअलाइक ऑडियंस. लेट्स से मेरे पास एक कस्टमर का डेटा है जनवरी 2020 से अप्रैल 2022 तक. मेरे जितने भी कस्टमर्स है उन सबका मैंने डेटा लिया और फेसबुक को दे दिया और बोला भैया इनके जैसे लोगों को ढूंढो, इनके जैसे लुकअलाइक्स, फाइंड मोर लुकअलाइक्स लाइक दिस. नाउ फेसबुक विल टारगेट ऑल द लुकअलाइक्स ऑफ पीपल हु हैव परचेस्ड फ्रॉम जैन 2020 टू अप्रैल 2022. दैट इज माय लुकअलाइक ऑडियंस. कूल. लेट्स गो अहेड. देन यू कैन चूज लोकेशन. लेट्स से मुझको मेरी एड सिर्फ गोवा में चलानी है राइट. आई चूज गोवा. डन. गोवा के साथ मैं बोलता हूँ मुझको मुंबई में भी एड चलानी है. आई कैन डू दैट. मुझको दिल्ली में एड चलानी है. आई कैन डू दैट. उसके अलावा मुझको लेट्स से आई वांट टू रन माय एड्स इन चेन्नई. सो आई कैन टारगेट मल्टीपल सिटीज और कंट्रीज वाया माय लोकेशन टारगेटिंग. देन यू गेट एन ऑप्शन टू चूज योर एज. यू कैन स्टार्ट योर टारगेट ऑडियंस और बेसिकली योर हु कुड बी एज स्मॉल एज अ 13-year-old or as old as a 65-year-old. So you can target everybody from a 13 to
Shopify on Facebook. Then let's say you are targeting can be a male only or a female only. But let us not go away from the fact that we are creating a campaign for LearnTube. So LearnTube नहीं बोलेगा कि भैया मुझको सिर्फ women चाहिए मेरे webinar में. No, LearnTube will not say that. What will LearnTube say? Hey, I want all the genders, but those people have to be above 25 and have to be below, let's say, 30. I'm okay. All of these users are from entire India. In this situation, I will say India. So now this ad set will target everybody who is in India in the age group 25 to 30 and all genders, no male, no female, but it could be all genders. Cool. Languages is something, let's say, if your user is using Facebook in Hindi or if user is using Instagram in Hindi, तो अगर आप ये Hindi option choose करते हो, तो जो हिंदी में यूज कर रहा है सिर्फ उसी को ऐड दिखेगी. 99% केसेस में वी डू नॉट टच दिस, इसको हम ओपन ही छोड़ते. लेट्स कम टू द मेजर इंपॉर्टेंट पार्ट, समथिंग कॉल्ड एज अ प्लेसमेंट. नाउ व्हाट इज अ प्लेसमेंट, राइट? टू अंडरस्टैंड एडवांटेज प्लस प्लेसमेंट, हम मैनुअल प्लेसमेंट समझते हैं. नाउ रिमेंबर आई टोल्ड यू दैट अगर आपको आपकी एड सिर्फ इंस्टाग्राम पर चलानी है या सिर्फ फेसबुक पर चलानी है, तो एक टिक मार्क से काम होता है. दिस इज द टिक मार्क. लेट्स से Career Ninja or LearnTube wants to run an ad only on Instagram. They basically just have to un everything else. And now your ad or now LearnTube's traffic ad will only and only run on Instagram. LearnTube says, hey, I want to run my ad on Facebook and Instagram both. In this case, my ad or LearnTube's ad will run on Facebook and Instagram both. It is as simple as that. Iski opposite kya hogi? LearnTube says, hey, I don't care. I just want to reach out to as many people. मुझको चाहिए भाई मेरा बंदा या बंदी जो भी है in this age group and this gender and this targeting, they are anywhere. I don't care. The moment you say that, you open or you choose advantage placements. Here, Facebook will decide कि मुझको पैसा Instagram पर ज्यादा खर्च करना है या Facebook पर ज्यादा खर्च करना है. Basically, all of these options या Messenger पे ज्यादा खर्च करना है. ऑर्डर कूल, दैट इज द डिफरेंस बिटवीन अ मैनुअल प्लेसमेंट एंड एन एडवांटेज प्लस प्लेसमेंट. पहले इसको ऑटोमेटिक प्लेसमेंट बोलते थे, एडवांटेज प्लस कैंपेन को. अ फ्यू मंथ्स बैक फेसबुक हैज जस्ट रीनेम्ड दिस एज एन एडवांटेज प्लस प्लेसमेंट. है कुछ भी नहीं. आप इसको समझने के लिए ऑटोमेटिक और मैनुअल से समझोगे, देन ऑल्सो इट इज इक्वली गुड. कूल, लेट अस गो अहेड. नाउ LearnTube says कि भाई मुझको एड मेरी इंस्टाग्राम में सिर्फ और सिर्फ वन मिनट इंस्टाग्राम में मुझको मेरी एड सिर्फ और सिर्फ रील्स में चलानी है. यू कैन ऑल्सो चूज दैट ओवर दिस ड्रॉप डाउन ट्रैक फ्रॉम दिस ड्रॉप डाउन. आई एम ओके टू रन माई एड्स ऑन फेसबुक रील्स, सेज LearnTube. ओके, यू चेक मार्क. देन यू टेल दैट ओके Instagram stories पर भी ऐड चलेगी, तो कोई वादा नहीं है. Facebook stories पर भी ऐड चलेगी, राइट? सो अगर आपको प्लेटफॉर्म लेवल पर नहीं बट प्लेसमेंट लेवल पर, दीज आर प्लेटफॉर्म्स, Instagram, Facebook, ऑडियंस मैसेंजर, राइट? ऑडियंस नेटवर्क, मैसेंजर आर प्लेटफॉर्म्स. अगर उस लेवल पर नहीं एड्स चलानी बट यू वॉन्ट टू रन योर एड्स एज पर प्लेसमेंट्स, राइट? देन यू कैन चूज इट फ्रॉम हियर. कूल. Then let's come to a very basic part, which is called as a optimization and delivery. What does Facebook mean to say when they ask this question to you that, dude, what are you optimizing your campaign for? Basically, if I have to simplify it down, Facebook आपको पूछ रहा है कि मैं कैसी जनता को अपनी ऐड दिखाऊं. यहाँ पे हमारे पास चार ऑप्शन है. Let us understand each one of them quickly. First option is landing page views. How does Facebook, okay, landing page use second link. First is, second option is link clicks. Facebook puchta hai ki, should I show your ad to people who are more likely to click on it? If yes is the answer, you choose this.
Facebook then tells you by giving you option number one, should I show your ad? क्या मैं आपकी ad उन लोगों को दिखाऊं जो सिर्फ क्लिक ही नहीं बट आपकी वेबसाइट पर भी आए और वेट करे जब तक पूरा पेज लोड हो. इफ येस इज द आंसर देन यू चूज दिस. सो नाउ लेट्स से ध्रुवेश इज अ यूजर एंड शरद इज अनदर यूजर, एनी रैंडम पर्सन. ध्रुवेश इज अ यूजर हु इज अ यूजर हु जस्ट क्लिक्स ऑन एड्स रैंडमली. वो कभी वेबसाइट पर जाता नहीं बट उसको एड पे क्लिक करने में मजा आता है. सो ध्रुवेश को फेसबुक एक बकेट में डालेगा जो होगा लिंक क्लिक का बकेट. दूसरे एंड पे देयर इज अ यूजर कॉल्ड शरद. शरद इज अ यूजर जो एड पे क्लिक करेगा, उस वेबसाइट पे जाएगा और वेट करेगा पूरा वेबसाइट लोड होने का, देखेगा. तो फेसबुक और इंस्टाग्राम शरद को लैंडिंग पेज व्यूज ऑल्सो कॉल्ड एज LPV के बकेट में डाल देगा. नाउ इफ आई चूज LPV और लैंडिंग पेज व्यू एज एन ऑप्टिमाइजेशन डिलीवरी, शरद विल सी द एड एंड ध्रुवेश विल नॉट सी द एड. बट अगर मैं लिंक क्लिक्स चूज करता हूं तो उस सिनेरियो में ध्रुवेश को ऐड दिखेगी और शरद को ऐड नहीं दिखेगी. सिंपल क्रिस्टल क्लियर. लिंक क्लिक्स और लैंडिंग पेज व्यूज एक दूसरे के ऑपोजिट्स है. दो और ऑप्शंस देता है फेसबुक की डेली यूनिक रीच. आपने फेसबुक को जब ये ऑप्शन चूज किया, फेसबुक विल रीच आउट. रीच मीनिंग एक बंदे को एक ही बार एड दिखाएगा, रीच करेगा यूनिक लोगों को. ध्रुवेश को एक एड एक ही बार दिखेगी, शरद को एक बार एक ही एड दिखेगी, ध्रुवेश को दूसरी बार वो एड दिखेगी ही नहीं. क्योंकि आप क्या बोला है फेसबुक को कि दोस्त आई वॉन्ट टू रीच वन यूजर ओनली वंस, यूनिक मुझको यूजर्स को रीच करना है. दिस इज वॉट यू मीन बाय डेली यूनिक रीच. लास्ट ऑप्शन इंप्रेशन. इंप्रेशन इज द ऑपोजिट ऑफ डेली यूनिक रीच. हियर यू आर टेलिंग फेसबुक दैट हे आई डोंट, तू ध्रुवेश को 10 बार एड दिखा या 20 बार एड दिखा या शरद को 4 बार एड दिखा, आई डोंट केयर. मुझको चाहिए कि तुम एड्स यूजर को ज्यादा से ज्यादा बार दिखाओ. सो दैट इज इंप्रेशंस एंड द प्रीवियस वन दैट वी सॉ इज रीच. कूल. बिड कंट्रोल इज नथिंग बट यू पुट अ बिड. आप एक कैप लगा देते हो कि इसके ऊपर मैं एक क्लिक का पैसा नहीं दूंगा, राइट? सो दैट इज व्हाट इज मीनिंग, व्हाट इज, व्हाट डू आई मीन टू से व्हेन आई एक्सप्लेन बिड कंट्रोल, राइट? सो दिस इज एवरीथिंग अबाउट हु, वेरी डिटेल. सो इफ आई हैव टू टेल यू इन माय लैंग्वेज देन एड सेट इज द ब्रेन ऑफ द कैंपेन. सारा का सारा दिमाग आपका लगता है एड सेट पे और आपका जो एड है वो आपका फेस है. Understand a human body. Your campaign level are your legs. You cannot walk without your legs, right? So campaign is your legs. Ad set is your brain. Brain के बिना आप कुछ भी नहीं कर सकते life में. And ad is your face. Face के बिना आप you are nobody, right? So let us create a ad. Traffic की ad बना रहे हैं हम from learn Jupe के लिए. Cool. As I said that before you go ahead, you need to create a Facebook page and you need to create an Instagram account. Remember, यहाँ पर वो आपको page और अपना Instagram account दोनों connect करना होगा, right? Now, let us understand the various formats that we do. But we smart people, we already know that what is a image, right? हमने पढ़ा है. What is a video? We already know. What is a carousel? We already know. Collection, again, something deeper that we don't want to dive in right now. Now let us understand that how do we create an ad. First of all, Facebook, let's say, by the way, मैंने यहाँ पर option choose किया है कि मुझको एक video चलानी है या एक image चलानी है. Okay? अगर वो फिर now Facebook will ask me that you add your media. Add media पे जब आप click करते हो, it will ask you that hey, do you want to upload an image or you want to upload a video? Let's say I want to upload an image. As soon as I upload an image, एक library खुलती है जहाँ पे मेरी images सारे loaded है. If you do not have this, you can say upload. और अपलोड में आपके सारे के सारे क्रिएटिव्स आप अपने कंप्यूटर से चूज सकते हो, राइट? सो लेट्स से यू अपलोडेड समथिंग एंड दिस इज दैट इमेज. ओके, मैंने ये इमेज चूज कर ली और मैं आपको बोलूंगा कि नहीं, यू कीप इट लाइक दिस ओनली, नेक्स्ट. एंड आई सेड डन. एज सून एज आई सेड डन, दिस इज हाउ माई इमेज विल लुक इन एन एड, राइट? फिर वो हमें पूछेंगे कुछ टेक्स्ट दे दो. Give me 1 minute, हमें अपना ऑटोमेटिक प्लेसमेंट करना होगा टू सी ऑल ऑफ दोज ऑप्शंस अवेलेबल. Give me 1 minute, कमिंग बैक, राइट.
Now Facebook or Instagram is asking you, write your text. Hi, this is where my primary text comes, right? You need to give a headline. This is where my headline comes, and this is where my, so you need to give Facebook a primary text, a headline and a description. You also have to give a call to action. What is a call to action? Call to action ko hum bolte CTA. What is a CTA? That what action do you want the user to do? There are multiple options given by Facebook that, hey, it could be apply now, book now, shop now. Itne sare options hai. Humko lekar jana hai learn tube ke page par. To hum bolenge कॉन्टैक्ट अस, ठीक है, लर्न ट्यूब की एड आ गई जो हमें बोल रहा है कॉन्टैक्ट अस, और यहाँ पे हम बोल देंगे कि भैया मुझको लेके जाना है लर्न ट्यूब डॉट कॉम पर. वंस वी हैव डन ऑल ऑफ दिस, लेट अस सी हाउ आवर एड विल लुक. मैं यहाँ पे प्रीव्यू में जाता हूँ. यहाँ पे फेसबुक हमें एक प्रीव्यू दिखाएगा कि भैया दिस इज हाउ योर एड विल लुक इन अ फेसबुक फीड, this is how your ad will look in our Instagram feed, in a marketplace, in a this that etc. Facebook feed mein ye meri primary text aa gayi, this is my headline and this is my CTA. Instagram mein ye mera brand name aa gaya aur ye meri primary text aa gayi. Marketplace pe aise dikhegi, video ke feed mein aise dikhegi. Right column hai jo desktop hai, right, Facebook desktop mein right column hota hai, this is where your ad will look like this. Instagram के explore में your ad will look like this. Shop हो, Facebook का marketplace है, Facebook shop, your ad will look like this. Your ads will also now run in Messenger क्योंकि आपने automatic placement choose किया है. Messenger में इतनी छोटी सी ad दिखेगी. Reels में, stories में, हर जगह आपकी ad ऐसी दिखेगी, right? Multiple की Facebook gives you सब जगह आपके previews आपको Facebook दिखा देता है कि भैया आपकी ad आपने ऐड बनाई ऐसी ऐसी आपकी ऐड दिखेगी, राइट. दिस इज दैट पिक्सल आई वॉज टॉकिंग अबाउट, अ स्मॉल पीस ऑफ कोड दैट यू प्लेस अगेन समथिंग वेरी डीपर. नाउ इफ यू कैन सी वी क्रिएटेड वन कैंपेन, उस कैंपेन के हमने अंदर एड सेट बनाया. इन दैट एड सेट वी क्रिएटेड एन एड. एज सून एज आई एम डन क्रिएटिंग एवरीथिंग, द मोमेंट आई पब्लिश दिस एड इज लाइव. Okay, as soon as this ad is live, your ad will start serving in four to five hours. Basically, what happens when you publish, your ad goes under approval. Facebook बोलता है कि भैया चलो आपने ad तो submit कर दी, मैं देखता हूँ ad सही तो है, क्या आप इसमें गन तो नहीं बेच रहे हो, right? क्या आप इसमें कोई गलत चीजें तो नहीं डाल रहे हो, right? Because here you are reaching out to users, right? So as soon as you publish this, your ad is live. One last thing before we exit, I just realized कि हमने saved audience touch नहीं किया. So sir, saved audience is over here. Your saved audience is, let's say I want to target everybody who is student. मैं लिखता हूँ यहाँ पर student, तो Facebook मुझको सारे के सारे interest बता देता है. Now how did Facebook come to know that this guy is a student? Because remember, hey, liked that WWE, मैं मेरे को पसंद है, मैंने बोला था. फिर मैंने बोला था कि मुझको Nike पसंद है. राइट, नाइकी, राइट, नाइकी के एम्प्लॉयज टारगेट हो गए वहाँ पर, गंदा नहीं. वी एन बी, राइट, नाइकी, नाइकी के अंदर इंटरेस्ट है मुझको. देन हमने बोला था कि मुझको सनग्लास में इंटरेस्ट, राइट, सो आई राइट सनग्लास. और यू कैन ब्राउज फ्रॉम वेरियस ऑप्शंस दैट फेसबुक गिव्स यू. सो दिस इज हाउ यू चूज योर सेव्ड ऑडियंसिस. ये सेव्ड ऑडियंसिस कैसे बनी, वन लास्ट टाइम, सेव्ड ऑडियंसिस बनी आपके खुद के बिहेवियर से, द things that you do on Facebook, any activity, that is when Facebook puts you into buckets of saved audience. Cool. So yeah, that's it from my end, guys. I hope you had a very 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 great session. Definitely this is going to help you. In case of any queries or you want to connect with me, you can connect with the LearnTube team and they will definitely get you in touch with me or something of that sort. But that's it from my end. I hope it's a super great session. And somebody, please don't exit. There is some important news for you all. Somebody from the team will come and speak to you in 1 second.
over to you guys. Thank you so much, sir. Hi guys, a very good evening. So this is Avish Remali here. I take care of all the onboarding and student success on LearnTube. So basically, we have got something for you. LearnTube have got something for you. I believe you all guys are learning from LearnTube. So basically, we have got a premium version of LearnTube, which would be helping you all to do best in your career, to upgrade yourself. Okay. And this would be something which would be helping you all in your career and to upgrade yourself. What it is, what premium feature would be there for every LearnTube learner. Okay, so let me just present my slides to you. Every learner who would be registering for a premium thing, he would be termed as a Power Ninjas. And what benefits Power Ninjas would be having is first 100% placement support that we would be giving you. Okay, so that would be 100% placement and training assistance that would be given to each and every Power Ninja. There would be job matching for Power Ninjas. That means we would be doing a job matching according to your profile, according to your educational background. That means which company is most suitable for you, where you have the highest chances of getting shortlisted. You would be getting a perfect job matching for that. Our mentors, experts would be assisting you for that thing. You would be given a one-to-one profile building. That means an expert or your mentor will sit with you and they will make one-to-one profile. That means your educational profile, your skill-based profile, they will be helping you out to make that profile. Unlimited workshop. That means the similarly live workshop that you have, the amazing workshop that you have today, you would be having that unlimited workshop with the mentors, with the expert from the industry. So that would be helping you to get the knowledge, to get the experience that they have. Okay, so you can get the unlimited workshop from the industry experts. 8 live industrial application projects. So this means this is something interesting. Not only theoretical knowledge, you would be also given the practical projects, the practical assignments. Okay, so that would be helping you out to build your portfolio, to build your CV or resume in a great way, because you would be having a practical knowledge also for whatever skill that you are doing. And 6 is the unlimited certification. So every Power Ninja would be eligible to get the unlimited certification. There are many skills on LearnTube. You can learn any skill and get certified into that skill, into that micro skill. Okay, so not only 1, 2, or 3, there would be no foundation of certification. You can get the unlimited certification for every Power Ninja. This benefit would be there. Then there would be full access to WhatsApp Learning. This would be the bot which would be helping you out, to learn up the things. You can directly go on the WhatsApp bot, type whatever skill you are doing, and the bot will be assisting you to get into that video, or what video you need to watch next, what quiz you need to play, what question and answer round you need to give. So the bot would be helping you out, and you can access that bot for 1 year. Now the major concern is how this placement and training program take place. So I'll show you with an example. First step there is the CV making. So on your screen, if you see, there are two resume of Rohit. So on the left hand side, if you see that resume, it is not that much attractive, not that much presentable, not that much professional way of presenting this resume, right? But on the right hand side, if you see that resume, it is much more presentable, it is much more attractive, right? So this is the transformation which would be done from our mentors. The experts would be guiding you to transform your CV, to make the right CV. What is the right way of making the CV? So they would be assisting you all, right? Because CV is something very important when you go for the placement. This is the first thing which create your impression, which present you, right? So it is the first way. So it need to be right. It need to be well presentable. So what this placement support is, it would be a 2 week of boot camp where you would be coached, and where you would be given a roadmap to achieve your dream company, to achieve your dream career. So it would be having 5 sessions, which would be including with CV making, the example that has shown that I have showed you in the Rohit CV. So CV making would be their LinkedIn review,
We will be reviewing your LinkedIn profile and telling you what need to be better and in which you need to do the, you know, changes to get presentable in LinkedIn. So LinkedIn review would be there. Job strategy would be there. How to search the job. What is the right way of searching the job. So job search strategy would be given to you. Mock interviews would be there. So mock interview would be there to boost up your confidence, to let you know how to present yourself in front of any company while giving an interview. So mock interviews would be there. Personalized job matching would be there, right? So this all would be there into the placement support, into the 2 week of bootcamp, right? And on the screen, if you see who are the companies who are associated with us. So learners, I would say that we are right now associated with more than 1000 companies, and some of them are already listed below. If you can see, Foxymoron is there, Amazon is there, Publix Media is there, PopExo, Disney India, Nestle, Whitehead Junior is there, then Byju's, Joe Stock. So there are many companies, much more than these, who are associated with us. And you can also get a chance to get selected and make your career into these top companies. We are already doing this with the student. Here is our success story also with the student. We have recently placed more than 300 plus students in top companies. Few of them have reviewed us. You can see on the screen, Sejal is there, Ali Asgar is there. So they are also the LearnTube learners and currently working, and they have made good in their career. Same goes with Drashti and Sukhman Singh. They were also learner of LearnTube. They also get the placement support and currently working with the top companies and making their career good, right? So you can also be one of them. You can also get the chance of getting selected into these top companies who are with us. Make your career and make your dream career come true. So that would be only for the Power Ninjas. This would be the exclusive offer for Power Ninjas. Okay, so what are the plans basically? So there are three plans, Ninjas. One is the LearnTube Pro, one is LearnTube X, and the other one is LearnTube Max. The pricing is on the screen, but there is a special offer which would be given to the students. There would be an early offer that would be given to the Ninjas. So you can register yourself. There would be a link that would be forwarded to you on the chat box. Okay, so you can register yourself on that link. There would be a free counseling session that would be given to each and every Ninja who would be registering themselves, and the proper plan would be explained to you. Plus, you can also raise your query, raise your doubts on that form, and our team will be more than happy to assist you. They will reach as soon as possible to you, and we will solve your query and give you a free counseling session for that. Okay. So I would request Shatrughan to please paste down the screening form for the students. Okay, great. Thank you, Chandesh. So guys, form has been pasted on the chat box. You can start filling out the form and get yourself, the free counseling session. It would be helpful for you, and you can get the early bird offer and the pricing also. Our team will assist you with the same. So thank you guys. Have a great night. Thank you for joining and be there. Thank you.